अरे बेटा, आज तक मैंने कभी भी इच्छाधारी नागिन नहीं देखी। जा मेरे लिए एक नागिन पकड़ ला। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ मुझे आराम से एक्सरसाइज भी नहीं करने देती। आज मैं सारी इच्छाएं पूरी करने वाली नागिन पकड़ के लाऊंगा। ओ इच्छाधारी नागिन, चल मेरे साथ, नहीं तो मैं तेरी सारी चमक मिटा दूंगा, समझी? माँ जल्दी बाहर आओ, मैं आपके लिए नागिन ले आया। वाह बेटा, तू तो सच में मेरे लिए नागिन ले आया। तू तो मेरा हीरा है रे। सब इसके लिए एक सब्सक्राइब